दोस्तों फाइनली मैंने देख ली रामचरण और शंकर की हाईली एंटिसिपेटेड फिल्म गेम चेंजर। और इसे देखने के बाद मैं बस यही कह सकता हूँ कि ये फिल्म उतनी ही चैनल पर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो। साउथ की फिल्मों के बारे में इतना साफ सुथरा रिव्यू देना आसान नहीं है। हर बार तुम्हारा भाई रिस्क लेता है और क्या पता ये वीडियो डिलीट ही ना हो जाए। तो चलिए, एक्सपेक्टेशंस स्काई हाई होती हैं। आखिरकार वो इंडियन नायक, शिवाजी द बॉस और रोबोट जैसी फिल्मों के मास्टरमाइंड रहे हैं, लेकिन गेम चेंजर देखकर ऐसा लगा जैसे शंकर का मैजिक अब कहीं खो गया है। कहानी आउटडेटेड और अननेसेसरीली ओवर द टॉप, और परफॉर्मेंसेस कुछ एक्टर्स ने कोशिश गेम चेंजर तैयार किया है। इसमें नायक, शिवाजी और इंडियन की झलकियां साफ नजर आती हैं। कुछ सीन्स इतने रामचरण का हर जगह हेलीकॉप्टर से एंट्री लेना ऐसा फील देता है जैसे वो उबर के हेलीकॉप्टर सर्विस का प्रमोशन कर रहे हो। और फिजिक खान की फिल्मों में भी इतनी ग्रेविटी डिफाइंग स्टंट्स नहीं मिलते। अब बात करते हैं परफॉर्मेंसेस की। रामचरण, उनकी परफॉर्मेंस सॉलिड है, लेकिन स्क्रिप्ट ने उनका साथ नहीं दिया। सेकंड डायलॉग, गेम चेंजर का बजट था 450 करोड़ और ये पैसे कहां लगाए गए? हर गाने के लिए अलग 4 गाने हैं और उनमें से एक गाना तो फाइनल कट में शामिल ही नहीं हुआ। हर गाना अननेसेसरीली ग्रैंड था। 75 करोड़ सिर्फ गानों पर खर्च किए गए, लेकिन उनमें से कोई भी ऐसा नहीं लगा जो ऑडियंस के दिल को छू जाए। विजुअल्स की बात करें तो शंकर ने अपनी यूजुअल लार्जर देन लाइफ एस्थेटिक्स बनाए रखे हैं, लेकिन ग्रैंड विजुअल्स के साथ जो इमोशनल कनेक्ट आना चाहिए वो पूरी तरह गायब है। फिल्म की एडिटिंग इतनी स्कैटर्ड है कि आपको समझ नहीं आएगा कि ये कहानी किस डायरेक्शन में जा रही है। पहली आधी स्लो है और बिना किसी पर्पस के सीन्स को खींचता है। लेकिन हाई एक्सपेक्टेशंस के साथ मत जाना। अगर आपको ये रिव्यू पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। और आपका एक्सपीरियंस कैसा था? मिलते हैं अगले रिव्यू में। तब तक के लिए फिल्में देखो दिल से, लेकिन दिमाग के साथ।